आज प्लूटिंगो को बोट में घुमाया। पूरे 8 घंटों में हम पहुंच चुके हैं भीमताल। ये है कल वाली वीडियो का सेकंड पार्ट। तो देखो ये है भीमताल लेक। फिर प्लूटिंगो बोट में घूमने को बोलने लगा। हम फिर बोटिंग करने गए। फिर प्लूटिंगो को ले जाने की परमिशन हमें मिल गई। फिर हमें इस तरह पैक कर दिया। फिर प्लूटिंगो एकदम से खुश होकर बोट पर बैठ गया। देखो कितनी सुंदर जगह है। देखो उधर पैराग्लाइडिंग भी हो रही है। और देखो प्लूटो चारों तरफ देख रहा है। प्लूटो तू चला ले अब बोट। बोट चलाने के नाम से देखो कैसे मुंह बनाकर बैठ गया है। अलग ही मौसम हो रहा है, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है। फिर हम यहाँ बहुत देर बोटिंग करने के बाद निकल जाते हैं नेक्स्ट डेस्टिनेशन की तरफ। फिर रास्ते में कांता भाई को भूख लगती है। फिर हम इसको खाना खिलाते हैं। फिर हम बादलों के बीच होते हुए रामगढ़ तल्ला पहुंच जाते हैं। फिर रास्ते में प्लूटो के कुंभ में बिछड़े हुए भैया जी मिल जाते हैं। ये दोनों अपने आप को पहचान नहीं पा रहे, तो इसलिए कुंफू कराटे करने को तैयार हो रहे हैं। फिर हमें रास्ते में इतना सुंदर व्यू दिखता है, तो प्लूटो भी व्यू देखने नीचे उतरता है। पहले भैया जी उतरते ही पोटी करते हैं। फिर पता नहीं यहाँ से कहाँ रफू चक्कर हो जाते हैं।